अहमदनगर शहरात वादग्रस्त नितेश राणे आणि मुस्लिमांच्या भावना दुखावणाऱ्या रामगिरी महाराजांना प्रवेश बंदी करावी तसेच नालेगाव मध्ये जातीय द्वेष पसरवणाऱ्या फ्लेक्सवर त्वरित कारवाई करावी या मागणीसाठी जिल्हाधिकारी कार्यालय या ठिकाणी समाजवादी पार्टीतर्फे आंदोलन करण्यात आले अहमदनगर शहरात समाजवादी पार्टीतर्फे विविध मागण्यांसाठी जिल्हाधिकारी कार्यालय या ठिकाणी आंदोलन करण्यात आले जिल्हाधिकारी यांना दिलेल्या निवेदनात मुस्लिम समाजात तीव्र प्रतिक्रिया उमटल्याशिवाय राहणार नाही विधानसभा निवडणूक जिंकण्यासाठी जातीयवादी पक्ष निरनिराळे प्रयोग करत असून दिनांक एक सप्टेंबरला नितेश राणे सकल हिंदू समाज मोर्चात सहभागी होण्यासाठी अहमदनगरला येणार असून पोलीस प्रशासनाने त्वरित जिल्हाबंदीची नोटीस पाठवत अहमदनगर जिल्हाबंदी घालण्यात यावी याच नितेश राणेमुळे अहमदनगर शहरात मुस्लिमांना टार्गेट करून दगडफेक करण्यात आली होती तसेच मोहम्मद पैगंबर यांच्याबद्दल अपशब्द वापरणाऱ्या आरोपी रामगिरी बाबावर शेकडो गुन्हे दाखल होऊन देखील कारवाई झाली नाही त्यामुळे समाजवादी पार्टी अहमदनगर तीव्र निषेध व्यक्त करत आहे असे निवेदनात नमूद करण्यात आले आहे यावेळी आबिद हुसेन आसिफ रजा हाजी फईम वहीद शेख सईद शेख आदी कार्यकर्ते मोठ्या संख्येने उपस्थित होते आपण आपल्या खिलाफ बहुत ही बद्दा कमिटमेंट किया इसलिए पूरे मुस्लिम समाज ने पूरे महाराष्ट्र में आंदोलन चालू है लेकिन आज तक उसको अरेस्ट नहीं हुई कम से कम तिहत्तर से अस्सी गुने उसमें दाखिल हुए लेकिन अभी तक उसको अरेस्ट नहीं हुआ ये बहुत ही अफसोस की बात है और उससे भी ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि एक सितंबर को सकल हिंदू समाज गया मोर्चा निकलने वाला है अहमदनगर में और उसमें वादग्रस्त आमदार रितेश रानी और वादग्रस्त महाराज रामदेव राम रामगिरी बाबा इन ये आने वाले ऐसे हमको मालूम पड़ा तो हम प्रशासन से विनती करने आए कि ऐसे जो समाज कंटक है जिसकी वजह से समाज में जहर घोला जा रहा है जिससे दो समाज में तेज निर्माण हो सकती है दंगल हो सकता है ऐसे लोग को जिला बंदी की नोटिस दी जाए ऐसे लोग को या अहमदनगर में प्रवेश बंदी की जाए कुछ दिन पहले एमजी रोड पर हॉकर्स का जो मामला चल रहा था जब भी नितेश राणे आए थे और उस उसकी वजह से कुछ समाज कंटक ने फेंक भी की थी मुसलमानों को टारगेट किया गया था उनकी गाड़ियाँ तोड़ी गई थी दुकानें तोड़ी गई थी तो ये पिछला जो इतिहास है जो भी रिकॉर्ड है पुलिस प्रशासन के पास वो देखते हुए उनको बिल्कुल यहाँ बंदी डालना और मुस्लिम समाज को न्याय देना उसी तरह कल दया के मौके पर नालेगाँव में जातिवादी फ्लैक्स लगाए गए थे और बहुत अफसोस की बात है अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि कोतवाली पुलिस स्टेशन तोपखाना जो भी है कोई वहाँ कोई उन्होंने दखल नहीं ली कोई गुना दाखिल हुआ नहीं अभी तक और कोई कार्रवाई हुई नहीं और सबसे बड़ी बात यह है कि अहमदनर के आमदार संग्राम जगताप साहब के साक्षी में वो कार्यक्रम हुआ और उनका भी उसमें फोटो लगेलाए तो मैं पुलिस प्रशासन से पुलिस अधीक्षक साहब से कलेक्टर साहब से विनती करता हूँ निवेदन करता हूँ कि जो भी जिसने फ्लेक्स लगाया था उन पर कार्रवाई हो और मुस्लिम समाज को न्याय देना रहा एनटीपी पी न्यूज़ मराठी अहमदनगर